नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कौशकी और आपका हमारे चैनल आवाज इंडिया लाइव में स्वागत है। लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरें पसंद आने पर लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। चलते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर उत्तर प्रदेश के जनपद फिरोजाबाद से आ रही है। आपको बता दें कि नॉर्थ सेंट्रल रेलवेमेंस यूनियन द्वारा ऑल इंडिया रेलवेमेंस फाउंडेशन के आह्वान पर दिनांक 14 से 19 तक जन जागरण सप्ताह कार्यक्रम मनाया गया। आपको बता दें कि इस जन जागरण सप्ताह कार्यक्रम में रेलवे कर्मचारियों एवं यूनियन के पदाधिकारियों ने मोमबत्ती जलाकर नारेबाजी करते हुए एवं काला फीता बांधकर विरोध प्रदर्शन किया। साथ ही यूनियन की तीनों ब्रांच ने अमर शहीदों को श्रद्धांजलि भी अर्पित की। इस कार्यक्रम के दौरान सभी रेलवे कर्मचारियों को मुख्य मुद्दों से भी अवगत कराया गया, जो कि निम्न प्रकार हैं। नई पेंशन योजना खत्म करके पुरानी पेंशन योजना बहाल किया जाए। रेलवे का निजीकरण एवं निगमीकरण बंद किया जाए। नियम के विपरीत 30 साल की सेवा व 50 या 55 की उम्र पर पीरियडिकल रिव्यू करने पर रोक लगाई जाए। डीए या डीआर को फ्रीज न किया जाए। ट्रैक में मेंटेनरों के प्रोन्नति के लिए अन्य विभागों कोटियों में जाने का मार्ग प्रशस्त किया जाए। ग्रेड पे 1800, ग्रेड पे 4600 कर्मचारियों को बेहतर ग्रेड पे दिया जाए। रेलवे स्टेशन एवं रेलवे जमीनों को बेचा जाए। रिक्त पड़े सभी पदों को शीघ्र भरा जाए। पदों की सरेंडरिंग बंद किया जाए। शाखा मंत्री डी.के. दीक्षित जी, श्री बलराम जी एवं दीपक कुमार शर्मा जी, शाखा अध्यक्ष ने प्रेस वार्ता में बताया कि महामंत्री जी के आदेशानुसार सरकार की नीतियों को देखते हुए यह जन जागरण सप्ताह कार्यक्रम विरोध प्रदर्शन के रूप में मनाया गया है। देखिए पूरी खबर हमारे संवाददाता पंडित श्याम शर्मा के साथ। हर जोर जुल्म की टक्कर पे, हर जोर जुल्म की टक्कर पे संघर्ष हमारा नारा है। भारत सरकार, भारत सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। नाम क्या है? मेरा नाम डी.के. दीक्षित है। मैं यहाँ शाखा मंत्री माइंस यूनियन से इंजीनियर हूँगा, मैन ब्रांच से। और आज जो हम कार्यक्रम किए हैं इसमें माननीय महामंत्री जी का आदेश था कि एक जन जागरूकता सप्ताह चलाया जाए सरकार की नीतियों के खिलाफ, जिसमें सरकार ने कई चीज़ें बंद की हैं। एनपीएस को ख़त्म कर दिया। हम चाहते हैं एनपीएस लागू हो। निजीकरण का विरोध पूर्णतः हम लोग करते हैं। हम चाहते हैं रेलवे स्टेशन को ना बेचा जाए। हमारा डीए जो फ्रीज कर दिया गया है वो डीए हमको दिया जाए, स्टेशन ना बेचे जाएं। और साथ ही रेल में जो खाली पद हैं उनको भरा जाए, पदों का सरेंडरीकरण बंद किया जाए। उसी के तहत आज हमने विरोध दिवस काला फीता बांध के मनाया था।